केवल आइडल पर। मेरे नसीब में तू है कि नहीं, तेरे नसीब में मैं हूँ bidipta, कि you are नहीं। excellent. ये हम क्या जाने, ये वो नहीं जाने, जिसने लिखा है सबका नसीब। इंडियन आइडल। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो के माध्यम से देखें कि बidipta चक्रवर्ती ने अपनी सुरीली और मीठी आवाज़ से इम्प्रेस कर दिया हेमा मालिनी जी को। दोस्तों मैं बता दूं, हेमा मालिनी जी भी bidipta चक्रवर्ती को ढेर सारी मनोकामना और बधाई देते हुए आशीर्वाद दिए। दोस्तों bidipta चक्रवर्ती एक इंडियन आइडल सीजन 13 के सुपरस्टार सिंगर के रूप में जाने जाने लगा। वैसे दोस्तों bidipta चक्रवर्ती का अगर आप फैंस है डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल तब तक के लिए इतने ही, मिलते हैं अगले वीडियो क्लिप के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि इंडियन आइडल 30 से रिलेटेड वीडियो आप तक आता